क्या हुआ आपको? अरे डॉक्टर साहब देखो ना, 2 साल से खांसते, रात भर सोते नहीं। कितने डॉक्टर के पास गया, कितना दवा किया, गाउटी भी किया, लेकिन खांसी जरा सा भी रुकता नहीं है। ये पंप लीजिए, पंप से आराम मिलेगा। लक्ष्मी पंप लेना है? क्या पागल हो गए क्या? पंप भी कुछ नहीं, पंप का आदत लग जाएगा। कुछ तो अच्छा इंजेक्शन और दवा रहेगा तो दे दो, नहीं तो चलो घर पे फीस दे दो। नहीं लेना पंप? नहीं पंप नहीं, आदत लगेगा। लीजिए फीस लीजिए। नमस्कार। Several months later. हमें छोड़ के चले गए पापा का बीमार था। अरे मैं कहाँ गया? प्रभु प्रभु आपने क्यों मुझे मार दिया? प्रभु प्रभु मेरा एक छोटा बच्चा है, जवान बीवी है, बूढ़ी माँ है, आपने मुझे क्यों मार दिया? भगवान क्यों मार दिया? बेटा तुझे दमे का प्रॉब्लम था ना? हाँ प्रभु हाँ। बेटा अगर उस समय डॉक्टर की सुनी होती और वो पंप लिया होता तो आज तू यहाँ नहीं होता। अरे प्रभु, अरे पागल औरत, तेरे कारण मैं मर गया। अरे प्रभु मर गया मैं, अरे मर गया।